अजमेर शहर में दूसरी बार एसकेजी ग्रुप एक फ़ोटो प्रदर्शनी का आयोजन करने जा रही है, जिसमें भारत के विभिन्न हिस्सों से विभिन्न कंपनियां, फ़ोटो कंपनियां इसमें भाग लेंगी। इस फ़ोटो प्रदर्शनी में हमने गुजरात से फ़ोटो विशेषज्ञ भी बुलाए हैं, जो हमारे यहाँ के भाइयों को फ़ोटो सिखाने का और फ़ोटोशॉप का ट्रेनिंग देंगी, जो निःशुल्क है। यहाँ पे जो बंदे आएंगे वो उनकी एंट्री भी निःशुल्क है। ये जो फ़ोटो प्रदर्शनी है, इसको स्पॉन्सर हमारे टीटू भाई जो जयपुर के हैं, वो उनको स्पॉन्सर कर रहे हैं इस प्रदर्शनी को। ये सेकंड टाइम हो रहा है अजमेर में। टीम में कहाँ से आ रही है? टीम में सर भारत के विभिन्न हिस्सों से आ रही है। पंजाब हो गया, बॉम्बे हो गया, दिल्ली हो गई, अलग अलग हिस्सों से यहाँ पे आएंगे, अपना प्रदर्शित करेंगी। हमारे जो ग्रामीण अंचल है, जो फोटोग्राफर भाई हैं, जो बॉम्बे और दिल्ली नहीं जा पाते हैं, उनके लिए हमने यहीं पे एक व्यवस्था कर रखी है। प्लस हमने एक जो आज तक की जो भी कैमरे आई हैं फोटोग्राफी, उनका भी हमने वहाँ डेमो रखा है, तो वो देखें कि पुराने ज़माने की जो फ़ोटो कैमरे हैं वो भी वो देख सकें उसमें। कौन कौन से फोटोग्राफर और कौन से कैमरे हो गए, कौन से डिजिटल हो गए, ऐसा कुछ है? पुराने ज़माने की जो भी कैमरा आज तक की रील वाली जो भी पुराने ज़माने की थी, सारी कैमरे की हमने एक वहाँ पे लगाई है, तो वो अपनी देख सकें भाई। ये प्रोग्राम कहाँ पे होगा? ये सीनियर रेलवे इंस्टीट्यूट में 9 और 10 तारीख को ये प्रोग्राम होगा। कौन गेस्ट कौन रहेगा उसमें सर हमने ओपनिंग के लिए अनिता जी बदेल को ओपनिंग करेंगी, और समापन के लिए वासुदेव जी देवनानी को हमने मंत्री साहब को हमने आमंत्रित किया है। आपका नाम? राजेश बुरानी, अध्यक्ष एसकेजी ग्रुप।